ग्रीटिंग्स फ्रॉम हार्ट केयर फाउंडेशन ऑफ इंडिया। जिनको हार्ट फेलियर है, हम हार्ट फेलियर, हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट की बात नहीं कर रहे, जिनके हार्ट फेलियर है यानी कि लेफ्ट हार्ट फेलियर या राइट हार्ट फेलियर, जिनके पैर में सूजन है, लिवर एनलार्ज्ड है या सांस फूलता है, उन लोगों को पूछना चाहिए कि रात में सोते वक्त में उनकी नींद डिस्टर्ब तो नहीं होती, उनको स्लीप एपनिया तो नहीं है, जिसका मतलब है कि सांस रुक जाता है, या क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो, धीरे धीरे सांस बढ़ना, धीरे धीरे कम होना या रुक जाना, ये बीमारी तो नहीं है, जिसको चेन स्ट्रोक ब्रीदिंग बोलते हैं। अगर किसी को भी स्लीप डिसऑर्डर है, साथ में हार्ट फेलियर है, तो हार्ट फेलियर से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। ऐसे लोगों को अगर हम स्लीप एपनिया से ठीक करने वाली सीपीएप की मशीन लगाएं तो उनका हार्ट फेलियर भी इंप्रूव हो जाता है। थैंक यू।